ठंडियों के मौसम में ज़्यादातर देखा जाता है कि लोग कफ एंड कोल्ड से ज़्यादा सफ़र करते हैं। कहीं किसी की नाक बह रही है, कहीं किसी को स्नीजिंग हो रही है, कहीं किसी को अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक इन्फेक्शन हो रहा है। तो ढेर सारी ऐसी चीज़ें हैं, खास करके बच्चे। दो बातें समझने वाली हैं आज के इस वीडियो में। मेडिसिन का एस्पेक्ट भी होगा और आपके प्रिकॉशन का भी एस्पेक्ट होगा। प्रिकॉशन का एस्पेक्ट पे हम ज़्यादा फोकस करेंगे। मेडिसिन का जो एस्पेक्ट होगा वो कंपैरेटिवली थोड़ा सा कम होगा, क्योंकि हमें लगता है यदि वास्तव में आपको एक्यूट कफ एंड कोल्ड से बचना है तो प्रिकॉशंस ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं इन कंपैरिजन टू द मेडिकेशन। मेडिकेशन का भी रोल है, नो डाउट, लेकिन प्रिकॉशंस के साथ यदि आप मेडिकेशन लें तो उसकी इफिकेसी ज़्यादा अच्छी रहती है। बने रहिए इस वीडियो के लास्ट तक। मैं डॉक्टर अतुल कुमार सिंह, निरामया होम्योपैथिक अपने इस चैनल में आपका स्वागत करता हूं। उम्मीद करता हूं कि आपको हमारे ये इन्फॉर्मेटिव वीडियोस और एजुकेशनल वीडियोस अच्छे लग रहे हों। यदि अच्छे लग रहे हो तो ज़रूर से लाइक करिए, शेयर करिए, और यदि अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर सब्सक्राइब। एक्यूट कफ एंड कोल्ड की कंडीशन ज़्यादातर कोल्ड के एक्सपोजर या फिर ये कहें कि किसी भी एलिमेंट की वजह से अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक इन्फेक्शन के फॉर्म में सेटल होता है। पहले हम प्रिकॉशन की बात करेंगे। किसी को भी एक्यूट कफ एंड कोल्ड सेटल हो रहा है, चाहे वो बच्चा हो, चाहे वो एडल्ट हो, चाहे वो टीन एज के बच्चे हों, या फिर वो ओल्ड एज के ही क्यों ना हो, पहला काम जो करना होता है ल्यूकवार्म वाटर ही लीजिए, उसके अलावा कुछ मत पीजिए। यदि वास्तव में आप गुनगुना पानी लगातार पी रहे हैं तो नो डाउट ये आपकी रिकवरी को अकेले 20% सेटल करने में कैपेबल है। इसके साथ यदि आपने साल्टी गर्गल को भी ऐड कर दिया तो बिना किसी मेडिसिन के 30% केसेस में ये अच्छी रिकवरी देता है। और आप करना चाहते हैं, बच्चे हैं तो जाहिर सी बात है खेलेंगे, एक जगह आप उन्हें पैक करके तो नहीं रख सकते हैं, तो उनके पैर में सॉक्स पहना दीजिए। बड़े हैं तो भी पहन सकते हैं भाई। बीमार होके दवा लेने में क्या फ़ायदा है, बीमार होने से बचिए ना। तो ज़रूरी चीज़ यह है कि पैर में सॉक्स होने चाहिए। सबसे ज़्यादा ठंडी पैरों से लगती है, तलवों से लगती है, और दूसरा ईयर से लगती है। तो ईयर को कवर कर लीजिए और अपने सोल्स और फुट को कवर कर लीजिए सॉक्स के से। ये दो चीज़ें ऐसी होती हैं जो रिकवरी में बहुत अच्छा रोल प्ले करती हैं। तीसरे नंबर पे सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या कर सकते हैं भाई, नहाना कोई मजबूरी या ज़रूरी तो नहीं है। 2 दिन के लिए मत नहाइए। लोग बोलते हैं सर हम गुनगुने पानी से नहाते हैं। गुनगुने पानी का कॉन्सेप्ट ये है कि जब भी आप गुनगुने पानी से नहाएंगे तो नहाने के बाद ठंडी लगती है, नहीं लगती है? गौर करिएगा। जब आप कोई भी बात लेते हैं तो जो आपका वाटर होता आपके स्किन के सरफेस पे रहता है। जब तक वो स्किन के सरफेस को छोड़ेगा नहीं तब तक आप गीलापन फील करेंगे, और स्किन के सरफेस को वो वेपर फॉर्म में आने के लिए लेटेंट हीट स्किन से लेता है, यानी कि वो स्किन को ठंडा कर जाता है। सो दैट्स वाई यदि आप बात से 2-3 दिनों के लिए बच सकते हैं तो उसमें बुराई क्या है। बहुत ही सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, चावल छोड़ दीजिए कुछ दिनों के लिए, रोटी वाली डाइट पे रहिए और थोड़े गर्म खाने खाइए, ठंडा खाना तो भूल जाइए आप। यदि ये सारे प्रिकॉशन आप साथ में कर सकते हैं और अपने आप को रेस्ट दीजिए। एक्यूट इन्फ्लेमेटरी कंडीशन एग्जैगरेट हुई है, सेटल होने में टाइम लगेगी, 2 से 3 दिन का समय तो लगेगा भाई, ठीक है। आप चाहें कि तुरंत आप कोई एंटी इन्फ्लेमेटरी ड्रग लें, एंटीबायोटिक का यूज़ तो हमें समझ में नहीं आता इसमें, और आप तुरंत दौड़ने लगेंगे तो भाई ये बीमारी लंबी खिंच जाएगी। फिर जो 3 दिन में सही होनी चाहिए वो चली जाएगी हफ्ते में, और 2 हफ्ते में आप हमेशा वीक महसूस करेंगे, डल महसूस करेंगे। सो दैट्स वाई ज़्यादा बढ़िया है कि 2 दिन आराम ना कर लिया जाए। ठंडी का मौसम है, कहाँ जाएंगे आप बाहर, आराम करिए। 2 दिन में आराम करेंगे, तीसरे दिन काम करने लायक कंडीशन में हो जाएंगे। यदि ये वास्तव में ये कुछ 4-5 चीज़ें आप अपनी लाइफस्टाइल में ऐड कर लें तो एक्यूट कफ एंड कोल्ड से आप अपने आप को काफ़ी हद तक बचा सकते हैं और अपने आप को ठीक कर सकते हैं। होम्योपैथिक डॉक्टर हूँ तो होम्योपैथिक मेडिसिन के बारे में ही बताऊंगा। 2 बेसिक दवाइयाँ इसमें ज़्यादा काम करती हैं, ज़्यादा अच्छा काम करती हैं। पहले नंबर पे यदि आपको एक्यूट कफ एंड कोल्ड के बाद से पानी की प्यास ज़्यादा लग रही है तो जो सबसे अच्छी दवा होगी वो आर्सेनिक एल्ब होगी, लेकिन पावर 30 मत रखिएगा। 30 पावर ज़्यादा हो जाती है, पता नहीं कैसे लोग लेते हैं। यदि शुरू हुई है तो 12 पोटेंसी ले लीजिए, 6 ले लीजिए, जल्दी जल्दी रिपीट करिए ना, 1-1 घंटे पे मज़ा आ जाएगा। और यदि बहुत ज़्यादा प्रेसिपिटेट कर गई है तो 200 पोटेंसी ले लीजिए। कैसे लेंगे, यदि आप 6 या 12 पोटेंसी ले रहे हैं तो उसकी 5 बूंद 1 चम्मच पानी में 1-1 घंटे पे लीजिए। पानी की प्यास लगनी चाहिए भाई आर्सेनिक के इंडिकेशन में। और
यदि आपको सेटल हुए थोड़ा सा टाइम हो गया है, ठीक, और ज़्यादा फ्लेयर अप ऑफ द सिम्टम है, तो आप आर्सेनिक एल 200 की दवा ले लीजिए। आप उसको 5 बूंद 2-2 घंटे पर ले लीजिए, ठीक है। लेकिन यदि पानी की प्यास नहीं लग रही है तो 2 दवाइयाँ इंडिकेट होती हैं भाई। आंख लाल हो गई है, चेहरा लाल हो गया है, ठीक, सर में दर्द हो रहा है और सर फटा जा रहा है। आपके लिए जो दवा है वो बेलाडोना है, ठीक है। बेलाडोना को सेम उसी तरह से 6 पोटेंसी या फिर आप 12 पोटेंसी लीजिए। 5 बूंद 1 चम्मच पानी में 1-1 घंटे पे, देखिए कितना मजा आएगा। और यदि आपको ज़्यादा प्रोवोक्ड सिम्टम के बेलाडोना की स्टेज एक्यूट होती है, जल्दी आती जल्दी चली जाती है, 200 पोटेंसी तक जाने की नौबत नहीं आती। 200 पोटेंसी तक जाते जाते दवा चेंज हो जाती है। यदि आपको सर्दी जुकाम या एक्यूट कफ एंड कोल्ड हुआ है, आपको पानी की प्यास नहीं लग रही है, सर दर्द हो रहा है लेकिन चेहरा लाल नहीं हुआ है, गले में खिचखिच खराश जैसी चीज़ें महसूस हो रही हैं, आपके लिए सबसे अच्छी दवा जेलसीमियम है। जेलसीमियम को सेम उसी तरीके से 6 पोटेंसी या 12 पोटेंसी में 5 बूंद 1 चम्मच पानी में और 1-1 घंटे पे लेना शुरू करिए। वो प्रिकॉशन ध्यान रखिएगा भाई जो हमने बताया है ठंड से बचने के। और दूसरा काम क्या करेंगे आप, यदि ज़्यादा कॉम्प्लिकेट हो गया, दिक्कत हो रही है, जब ज़्यादा दिन तक ये होता है तो स्टेजिंग ऑफ द मेडिसिन चेंज हो जाती है, फिर उसके बाद केस को रिपर्टराइज करके ही दवा देना चाहिए। लेकिन फिर भी आप जेलसीमियम 200 को सेम उसी तरह से 5 बूंद 1 चम्मच पानी में 2-2 घंटे पे ले लीजिए। और यदि 1-2 दिन में आराम ना मिले, 2 दिन में आराम मिल जाना चाहिए भाई, 2 दिन में आराम ना मिल जाए तो नियर बाई किसी अच्छे होम्योपैथिक डॉक्टर से मिल लीजिए, उसको अपनी केस हिस्ट्री दीजिए, वो आपकी केस को एनालाइज करके एक अच्छी बेस्ट से मिनिमम दवा दे देगा, 1 या 2 जो भी है, ठीक हो जाएंगे। ज़रूरत इस बात की जानने की है कि एक्यूट कफ एंड कोल्ड के केसेस में एंटीबायोटिक का बहुत ज़्यादा रोल नहीं है, उसे नहीं यूज़ करना चाहिए। एंटी इन्फ्लेमेटरी तक तो ठीक है, समझ में आती है बातें, उसके अलावा नहीं। ओवर मेडिकेशन ठीक नहीं है और सेफ साइड की मेडिसिन लेना ठीक है, लेकिन फिर भी केस यदि कॉम्प्लिकेट होता है तो ज़्यादा बेटर ये है कि आप किसी डॉक्टर की कंसल्टेशन में ही रख के दवा करवाएं। ज़्यादा अच्छा रहेगा कि आप एक्यूट फेज में भी आप डॉक्टर के कंसल्टेशन में चले जाएं और अपना उसको केस हिस्ट्री दीजिए, आपके केस को रिपोर्टराइज करके दवा दीजिए। थैंक यू वेरी मच, डॉक्टर अतुल कुमार सिंह, निरामया होम्योपैथी से। यदि वीडियो अच्छा लगा हो तो बाकी लोगों को भी वैसे शेयर करिए, क्योंकि ठंडियों का सीजन चल रहा है, कुछ लोगों को यदि इससे बचाया जा सकेगा तो इस वीडियो का पर्पस सॉल्व हो जाएगा। थैंक यू।